किसान न्याय योजना लागू की जिसमें 9,000 रुपये एकड़ दे रहे हैं। ऐसे कोई किसान भाई हैं जिसका पूरा ऋण माफ नहीं हुआ, ऋण माफी का लाभ नहीं मिला? ऐसा कोई किसान है? सबको मिला ऋण माफी का लाभ? ऋण माफी हो गया? आपका भी 2 लाख? अच्छा, 1,30,000, 1,40,000। क्या बात है, बधाई, जोरदार ताली बजा, स्वागत करेगा।